Good morning UKG. Beta, open your primer book, page number 10. In this page you will read sound of vowel U. U का क्या साउंड आएगा देखिए। इसके पहले आप लोगों ने बेटा प्रीवियस वीडियो में मैंने O का साउंड पढ़ाया, फिर उसके पहले I का साउंड, तो उसके भी पहले ई ए सबका साउंड आपको पढ़ाया गया है। अब देखिए यू का साउंड आप देखें और बेटा फिगर्स दिए हुए हैं, इसकी हेल्प से हमको इस लिस्ट में से फिगर के नेम को सेलेक्ट करना है, यहाँ पर लिखना है। बिल्कुल सुटेबल, जो भी सुटेबल क्या ये कहिए कि जो एकदम डायरेक्ट जो पिक्चर दिया है उसका नाम ही हमें इस लिस्ट में ढूंढना है और पिक्चर के नीचे उस नाम को लिखना है और रीडिंग भी करना है। और सारे ऐसे ही पिक्चर्स दिए गए हैं जिनके नाम में यू साउंड आया है, यू का। अब किस तरह से साउंड इसका आता है देखिए, SUN सन। देखिए मैंने फिल कर दिया है ऑलरेडी। फिल करने के बाद मैं आपको रीडिंग करा रही हूं, ठीक है। हाँ, अब आपकी तैयारी ऐसी होनी चाहिए कि फिगर दिया जाए तो आप उसकी स्पेलिंग अपने मन से लिख पाइए। इसीलिए बुक में फिल करने के बाद फिर कॉपी में आप इन वर्ड्स को लिखिएगा और इसकी स्पेलिंग भी लर्न करिएगा और पिक्चर भी पहचानिए। फॉर एग्जाम्पल दिस इज सन, SUN सन। देखिए साउंड पर ध्यान दीजिए। सन, ना तो मैंने सोन कहा, ना तो मैंने सिन कहा, ना तो मैंने सैन कहा, क्या कहा? सन, इस यू के कारण। BUS बस, BUD बड, CUB कब, GUM गम, CUP कप, HUT हट, PUP पप, BUN बन, BUG बग, CUT कट। कट, काटना, किसी ऑब्जेक्ट का नेम नहीं है कट बेटा। कट मीन्स काटना। ये नाइफ से कुछ भी कट कर लेते हैं ना, वही कट है। GUN गन, NUT नट, MUG मग, CUP कप, TUB टब। एक बार फिर से बेटा, SUN सन, BUS बस, BUD बड, CUB कप, GUM गम, CUP कप, HUT हट, PUP पप, BUN बन, BUG बग, CUT कट, GUN गन, NUT नट, MUG मग, CUP कप, TUB टब। ठीक है बेटा, इसको रीडिंग करिएगा वीडियो देख के बार बार, और ये सारी स्पेलिंग्स आपको कॉपी में भी राइटिंग करनी है, ओके, और रीडिंग भी करनी है। यही आपका आज का होमवर्क है। ओके बेटा, थैंक यू।